नमस्कार मित्रों। सर्दियों में अक्सर गर्म ठंडा खाने की वजह से लोगों में खांसी की शिकायत हो जाती है। तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। इस बार भी आपको एक गजब की जानकारी देंगे। किसी तार के माध्यम से एक प्याज को गर्म आग में भूंज लेंगे। अच्छा सा भूंजने के बाद उसको शहद में लपेटकर शाम को सोते वक्त 4 से 5 दिन लगातार खाएँगे, आप पाते हैं कि खाँसी की समस्या पुरानी से पुरानी खाँसी जड़ से खत्म। मैंने बोल दिया मतलब खत्म।